फ्रेंड्स, ये देखो मैंने नाकोमाड वाला वीडियो ले आया। मैंने जो नाकोमाड ऑर्डर किया था वो आ गया। उसका वीडियो मैं ले आया, अनबॉक्सिंग भी कर रहा हूँ, उसको भी वीडियो डाल दिया। ये देखो, ठीक है, लेकिन अच्छा नहीं है। जहाँ से जिस सेलर से मांगा था अच्छा नहीं है। जितना हो सके उतना ही करूँगा, ज़्यादा नहीं कर पाऊँगा, ठीक है। उतना अच्छा नहीं है, बहुत ही किरकिरा है।